Hello viewers, this is Mayank Sharma from Taxila Learning and this Wednesday in our session Discoveries and Invention. I welcome you with our topic ट्रेन 18। बहुत ही नया टॉपिक है, बिल्कुल लेटेस्ट टॉपिक है ट्रेन 18 जिसके बारे में आप अभी न्यूज में और टीवी में देख रहे होंगे। भारत की सबसे पहली ट्रेन है जो बिना इंजन के चलती है और सबसे ज्यादा स्पीड पर चलने वाली ये ट्रेन है, तो इसके बारे में हम जानते हैं। Train 18 is an Indian semi-high speed train without a separate dedicated locomotive. Means ये भारत की पहली एक ऐसी सबसे तेज चलने वाली ट्रेन है जिसके अंदर अलग से इंजन नहीं है। लोकोमोटिव मीन्स अगर हम उसको लेमन लैंग्वेज में बात करते हैं मीन्स इंजन, डेडिकेटेड इंजन नहीं है। इसके साथ हर एक यूनिट में पावर मोटर यूनिट्स लगी हुई हैं जो कि पावर क्रिएट करती हैं और ट्रेन हाई स्पीड से आगे बढ़ती है। इसके बनने में 18 महीने लगे। चेन्नई के अंदर ही बनी थी। चेन्नई हमारा चेन्नई फैक्ट्री है कोचेस बनाने की, वहां पे ये ट्रेन बनी और मेक इन इंडिया अंडर प्रोजेक्ट के अंदर इस ट्रेन को बनाया गया। मतलब बहुत ही ज्यादा गर्व की बात है, ये आप लोगों को जानकर अच्छा लगना चाहिए कि जो ट्रेन 18 है ये पूरी तरह से भारत में ही बनी हुई ट्रेन है। अगर हम इसके बात करते हैं फीचर्स की तो बहुत हाईली फीचर ट्रेन है ये। इसके अंदर इतनी ज्यादा फैसिलिटी है जो कि अभी तक किसी दूसरी ट्रेन के अंदर नहीं थी। जैसे कि अगर हम बात करते हैं कॉस्ट की, तो सेम तरह की ट्रेन जो यूरोप में बनती है उससे 40% लेस कॉस्ट में ये ट्रेन भारत में बनी है। जो तक कि अभी तक हम यूरोप से परचेज करते थे, ट्रेन को एक्वायर करते थे, उससे हमको 40% कम लागत इस गाड़ी को बनाने में आई है। कैपेसिटी की बात करें, इसके अंदर 16 कोचेज हैं जिनमें दो तरह के कोचेज हैं। कुछ जो फर्स्ट क्लास जिनकी कैपेसिटी 52 है और कुछ जो जनरल है लेकिन पूरे एसी हैं, चेयर कार जिसको हम बोलते हैं, शताब्दी में हम लोगों ने देखा है, उसकी कैपेसिटी 78 है और टोटल इसके में गाड़ी के अंदर 1128 लोगों को लेके चलने की कैपेसिटी है। लुक्स, हम जैसा कि आपने देखा होगा, इसकी फोटोज देखे होंगे पेपर में, अपने यूट्यूब पे देखा होगा या न्यूज़पेपर्स में देखा होगा। इसका जो एक्सटीरियर है, बाहर से गाड़ी पूरी तरह बुलेट ट्रेन की तरह लगती है, ऐसा लगता है कि बुलेट ट्रेन आ रही है। हालांकि बुलेट ट्रेन नहीं, सेमी हाई स्पीड ट्रेन है। स्पीड ट्रेन की जो है ऑपरेशनल स्पीड, जो इसको एक मेजर किया गया स्पीड का, जिस स्पीड पे गाड़ी चलने वाली है वो है 160 किलोमीटर प्रति घंटा, 160 पे चलेगी। और जो अभी तक की एक फास्टेस्ट ट्रेन हमारे पास है शताब्दी, उससे उसको 30 किलोमीटर पर आवर से ये बीट करेगी। मीन्स उससे इसकी 30 से ज्यादा स्पीड है। हालांकि जब इसका ट्रायल हुआ तो इसने 180 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड पकड़ी। कैन यू इमेजिन, ट्रायल में ये अपने मेजर्ड स्पीड से, जो इसकी स्पीड रखी गई है, नॉर्मल स्पीड रखी गई है रनिंग की, उससे भी 20 किलोमीटर पर आवर से ऊपर निकल गई और 180 किलोमीटर पर आवर से रनिंग इस ट्रेन ने की। इंडियन रेलवे एंड ICF are also planning to develop the Train 20। Train 20 बनाने की प्लानिंग अभी शुरू हो गई है। एक सक्सेसफुल ऑपरेशन के बाद जब इस ट्रेन को देखा गया तो ट्रेन 20 बनने के लिए भी प्रक्रिया इसकी शुरू हो गई है। इसके लिए भी बिल्स वगैरह बनाए गए हैं और ये माना जा रहा है कि 2020 में ट्रेन 20 को भी लॉन्च किया जाएगा, जो कि राजधानी की स्पीड को भी बीट करेगी। ट्रेन 18 एम्प्लॉइज ए रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम। आप लोगों के लिए एक नई टर्म है, रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम। तो रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम क्या होता है कि जब ट्रेन चलती है और ब्रेक लगाती है तो उसमें भी एक पावर कंज्यूम होती है। लेकिन ट्रेन 18 में क्या है कि जब ट्रेन ब्रेक लगाएगी और उसमें जो पावर कंज्यूम होगी उसको ट्रेन स्टोर कर लेगी, इधर इमीडिएट उसको यूज करने के लिए, ट्रेन स्पीड बढ़ाने के लिए, या फिर बाद में उसको रनिंग स्पीड को बढ़ाने के लिए या ट्रेन को रन करने के लिए वो ब्रेक के वक्त लगाई गई पावर ट्रेन यूज कर सकती है। रेलवे मिनिस्टर पीयूष गोयल on 2nd January declared that the test runs and inspection of Train 18 has completed and ready to begin services ahead of Kumbh Mela, which is going to start from 14th Jan। 2 जनवरी को पीयूष गोयल ने अनाउंस किया कि जितने भी टेस्ट थे ट्रेन के, रनिंग के, ब्रेकिंग के, स्पीड के, सर्विसेज के, सभी पूरी तरह कंप्लीट हो चुके हैं। ट्रेन लॉन्च होने के लिए तैयार है, अपने कमर्शियल सर्विसेज देने के लिए तैयार है। मतलब आप टिकट बुक करके उसमें जा सकते हैं, उसके इसको तैयार कर दिया गया है और ये अपनी सर्विसेज कुंभ मेला के पहले ही शुरू कर देगी, जो कि इलाहाबाद में शुरू हो रहा है 14 जनवरी से। How are some other key features of Train 18? क्या है, here are some other features of Train 18। कुछ और फीचर्स ट्रेन 18 में जो आपको जानने चाहिए। ऑटोमोटिव डोर्स विद रिट्रेवल फुट स्टेप। इसके फुट स्टेप हैं, जब ट्रेन चलती है तो ये, जैसा आपने फ्लाइट में अगर देखा है तो फुट स्टेप्स निकलते हैं, लेकिन जब ट्रेन चलती है तो ये फुट स्टेप्स बंद हो जाते हैं, पूरी ट्रेन पैक हो जाती है। जैसे कि मेट्रो में आपने देखा होगा, चलते वक्त पूरी गाड़ी ये बंद हो जाएगी। ऑनबोर्ड वाईफाई सर्विस के अंदर है। जीपीएस बेस्ड पैसेंजर इंफॉर्मेशन। जीपीएस बेस्ड पैसेंजर इंफॉर्मेशन मींस ट्रैकिंग आप लाइव कर सकते हो इसमें। मॉड्यूलर टॉयलेट्स हैं,
इम्प्रूव्ड सेंटर कपलर्स टू लेसन जर्क इम्पैक्ट। कपलर क्या होते हैं? जब हम गाड़ी के डिब्बे एक दूसरे से जुड़े होते हैं, जहां उनकी वैगन से एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, उसे हम बोलते हैं कपलर। तो जब ट्रेन ब्रेक लगाएगी या ब्रेक के बाद सडन चलेगी, तो उस वक्त जो झटके लगते हैं गाड़ियों में, वो झटके ना लगे इसके लिए बहुत ही ज्यादा हाई टेक्निक के साथ इसके कपलर्स लगाए गए हैं। अनदर फीचर, इलेक्ट्रिक pneumatic brake system with brake disc mounted directly on wheel discs to reduce the braking distance। इसकी ब्रेकिंग डिस्टेंस को कम करने के लिए इसमें इलेक्ट्रोपेन्यूमेटिक ब्रेक सिस्टम लगाया गया है, जिससे कि जब इसके ब्रेक लगेंगे तो कम दूरी के अंदर ये गाड़ी रुक जाएगी, बहुत आगे लंबी दूर तक नहीं जाएगी और झटका भी नहीं लगेगा। On coach AC chair car type executive class as well as second class including a ड्राइविंग कैब। तो इसमें जितने भी आपने शताब्दी की तरह ही है, सेम, इसमें कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं है। चेयर कार है, एसी है पूरी, और ड्राइवर का अपना अलग केबिन है। कंटिन्यूस विंडो ग्लासेस फॉर ए कॉन्टेम्प्रेरी लुक। बड़ी बड़ी विंडोज हैं इसकी, जैसे ट्रेन में आपने देखा होगा राजधानी में या ट्रेन में छोटी विंडो होती है, इसकी पूरी जो साइड है, पैसेंजर साइड है, वो बड़ी विंडोज लगी हुई है, जिससे कि आप बाहर का अच्छे से लुक देख सकें। आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में और जानते हैं। The executive class will have rotating system which can be aligned in the direction of travel। rotating system means अभी आपने देखा होगा कि दो ये तरह की सीट्स होती हैं ट्रेन की, जिसमें कि पैसेंजर का इधर फेस है और एक पैसेंजर का इधर फेस है। तो ये दोनों एक दूसरे की फेस करके इधर तरफ चलते हैं। लेकिन एग्जीक्यूटिव क्लास में क्या है कि अगर ट्रेन लेफ्ट टू राइट जा रही है, तो ये सीट को हम इस तरह से रोटेट कर सकते हैं। इधर जा रही है तो इसको भी हम इस तरह से रोटेट कर सकते हैं। मीन्स डायरेक्शन सेंस में हम, डायरेक्शन साइड में हम अपनी सीट को रोटेट कर सकते हैं। मॉड्यूलर लगेज रैक विद ग्लास बॉटम, न्यू बॉगी डिजाइन विद फुल्ली सस्पेंडेड ट्रैक्शन मोटर, रोलर ब्लाइंड्स एंड डिफॉल्ट एलईडी लाइट्स। एलईडी लाइट्स हैं, अच्छा ब्रेकिंग सिस्टम है, और अपने लगेज रखने के लिए अच्छे बॉक्सेस बनाए गए हैं, जिससे कि ट्रांसपेरेंसी के साथ आप उनको देख भी सकते हैं। हेलोजन फ्री रबर ऑन रबर फ्लोरिंग। इसकी जो फ्लोरिंग है उस पर रबर ऑन रबर है, जिससे कि स्लिपरी ना हो, और उसमें छोटी लाइट्स हैं, जिससे कि आपको अंधेरे में भी अगर गाड़ी चल रही है और लाइट्स ऑफ है तो आपको कुछ समय दिखता रहेगा। स्पेस फॉर व्हील चेयर, व्हील चेयर के लिए भी इसमें स्पेस है। अगर कोई हैंडीकैप पर्सन है और ट्रेन में वो अंदर जा रहा है, या बैठने के लिए, उसको उतारने के लिए, या कोई हमारे सीनियर सिटीजन हैं जो चलने में असमर्थ है, नहीं चल पा रहे हैं, उनको लाने ले जाने के लिए भी इसमें व्हील चेयर के लिए स्पेस है। काफी ब्रॉड गैप है ट्रेन दोनों सीट्स के बीच में। एक्सेसिबल टॉयलेट फॉर पर्सन विद डिसेबिलिटी। तो वही बात होगी कि जब हम व्हील चेयर ले सकते हैं, तो टॉयलेट्स की एक्सेसिबिलिटी भी इस तरह बनाई गई है कि जिससे जो पर्सनल हैंडीकैप है, चलने फिरने में असमर्थ है, उनको आसानी से वहां तक पहुंचाया जा सके। तो ये था अभी तक ट्रेन 18 के बारे में आपने पूरा जानना। एक हाईली फीचर्ड ट्रेन है, जिसमें कि सारे फीचर्स दिए गए हैं, लेकिन स्पीड से लेकर कंफर्ट तक के, चाहे वो मूविंग चेयर्स हो, चाहे वो ब्रेक्स हो, चाहे वो रबर फिनिशिंग में उसकी फ्लोरिंग हो, एलईडी लाइट्स हो, या बायो टेक्नोलॉजी वाले उसके टॉयलेट्स हो। तो इन सब फीचर्स चलती है हमारी ट्रेन 18, जिसके अंदर लोकोमोटिव इंजन भी नहीं है। हर एक डिब्बे के साथ छोटी मोटर यूनिट लगी हुई है, जिसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक मल्टीपल यूनिट, मींस ईएमयू का नाम आपने सुना होगा, उसी पर बेस्ड है हमारी ट्रेन 18। तो ये सारे फीचर्स थे ट्रेन 18 के। इसी तरह से मेक इन इंडिया के अंदर आने वाले प्रोडक्ट्स के बारे में आपको जानकारी देते रहेंगे, बताते रहेंगे, और ये आपको जानना जरूरी है अपने आने वाले एग्जाम्स के लिए भी, क्योंकि नया इन्वेंशन है, इंडिया का इन्वेंशन है। किस दिन लॉन्च हुआ, क्या कैपेसिटी है, क्या फीचर्स हैं, कौन रेलवे मंत्री थे जिन्होंने इसको लॉन्च किया, कौन उस वक्त प्रधानमंत्री था, कहाँ ये ट्रेन बनी, ये सब कुछ पॉइंट्स है जो आपको याद रखने चाहिए। और आगे इस तरह से हमारे वीडियो को देखते रहिए, अपने इन्फॉर्मेशन उठाते रहिए। आपके पास भी इस तरह का कुछ कंटेंट है तो जरूर शेयर करिए। कुछ और क्वेरी है तो प्लीज कमेंट करिए। थैंक यू।